टोचन किंग नीसू देसवाल ने जाने से लगभग 10 दिन पहले एक लास्ट ट्रैक्टर मॉडिफाइड किया था जिसका नाम है स्वराज 963 और रोहित देसवाल ने लगभग 3 दिन पहले एक ट्रैक्टर मॉडिफाइड किया है, ये भी स्वराज 963। लेकिन क्या होगा दोस्तों अगर ये दोनों ट्रैक्टर आपस में टोचन के लिए भिड़ जाएंगे? नीसू देसवाल वाला स्वराज जीतेगा या फिर रोहित देसवाल वाला? मुझे भी नहीं मालूम। तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप नीसू देसवाल को दिल से सपोर्ट करते हो और उनके रियल वाले फैन हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को प्लीज़ से सब्सक्राइब कर देना। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीसू देसवाल को दिल से बुरा लगेगा, जो कि आपको ऊपर से देख रहे हैं। तो अपनी टोचन शुरू हो चुकी है और क्या ही पावर लगा रहे हैं दोनों, लेकिन नीसू देसवाल वाला लेकर चल दिया। नीसू के जैसा कोई भी ट्रैक्टर मॉडिफाइड नहीं कर सकता। अगर मेरी बात सही है तो वीडियो को प्यारा सा लाइक कर देना। अगर आप वीडियो इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो भी कर